तो हेलो गाइस, आपका कभी ना कभी एडाप्टर जो कि रियलमी कंपनी का हो या सैमसंग कंपनी का हो या चाइना कंपनी का एडाप्टर हो, आपका कभी ना कभी यह एडाप्टर ख़राब हुआ होगा और आप सोचते हैं कि इसको कैसे रिपेयर करें। तो गाइस, हमारे इस वीडियो में जो कि हमारे चैनल में वीडियो पड़ा हुआ है, आप इजीली सभी चार्जर को रिपेयर कर पाएंगे और आप इजीली घर पर बैठे एडाप्टर को रिपेयर कर पाएंगे। तो गाइस, जाकर चेकआउट ज़रूर करना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।